me go. There's no अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। तो आज हम जा रहे हैं गाड़ी का कुछ काम कराने। हमारी न्यू लैम्बो है ये। हम अभी लैम्बो में हैं और हम सोच रहे हैं आपको भी साथ लेके चलें। let me find new kinds of highs. We're just wasting here, waiting for another year. We both know the score. We've been here once before. So many words unspoken. You took my heart, it's already हम broken. आ गए हैं शॉप के बाहर, जहाँ से हमने जो विंडोज़ हैं उनको टिंट करवाने हैं और जो पीछे स्क्रीन है उसको भी टिंट करवाना है। तो दिखाते हैं आपको, चलते हैं। On a new adventure. तो अभी उन्होंने हमें कहा है कि 15 से 20 मिनट वेट करें, तो वो दूसरी गाड़ी को कर रहे हैं अभी। तो अब हम गाड़ी में बैठकर वेट कर रहे हैं। On a new adventure. तो यार अभी यहाँ पे शोर काफ़ी है, लेकिन ये है कि काम हो रहा है और कोई 20 मिनट तक ख़त्म हो जाएगा। Find my place. Hope you find some peace of mind. Hope the night was worth your time. Threw my heart away. We won't see another day. We both know the score. We've been here once before. So many words unspoken. You took my heart, it's already broken. You don't have to. तो यार अभी इनसे बात कर रहे थे तो उन्होंने बताया कि जब आप पेंट करवाती हैं विंडोज़ को, अपनी गाड़ी वॉश नहीं करानी। तो आपको बताते हैं एक बात ये मैं डोंट नो कि मेरे पास एक कस्टमर आए, बैक साइड से जब टेंटिंग की है तो मैंने उनको मना किया है कि भाई पेपर नहीं लगाना। वो जब कार वाश में गए, जारी बात है पानी का प्रेशर होता है, जब उन्होंने पानी का प्रेशर में आया तो पेपर मेरे हाथ में ले गए, आगे अपने हाथ में लेके मुझे कहते हैं सर ये पेपर आपका उतर गया। यार ये भी कोई वो होता है ना, अपने सन से भी इंसान काम करता है। अभी लगाया 5-10 मिनट, तकरीबन उसको 2 घंटे चाहिए सूखने के लिए। पानी है उसको सूखने के लिए टाइम चाहिए। 5 मिनट के बाद वो सामने कार वाश है उस पर गया तो उतार के पेपर तो अपने हाथ में लेके आगे कहते सर जी आपके जो थैंक यू सो मच सर। थैंक यू। अभी हम अस्करी 14 आ गए, तो उन्होंने रुका है हमें एंट्री कराने के लिए। तो नकली गया हुआ है, ID कार्ड देकर फिर एंट्री कराकर फिर अंदर जाकर गाड़ी के थोड़े क्लिप्स आपको दिखाएंगे और दिखाएंगे टेंट कैसी हुई है। तो यार अभी हम आए हुए थे बाहर और इसको आप देख सकते हैं कि इसके बाल कितने बड़े हो गए। ये देखिए बाल आंखों के आगे आ रहे हैं, तो सोचा कि कटिंग करवा लें। दिखाओ बाल। तो हमने कहा इसको इंसान बनाते हैं, तो आपको उस लेके चलते हैं, चलें। Free, let me fly, let me find new kinds of highs. We're just wasting here, waiting for another year. We both know the score. We've been here once before. So many words unspoken. You took my heart, it's already broken. You don't have to wait. I can take the pain. I will surrender. Let me go on a new adventure. On a new adventure. On a new adventure. इस बंदे ने कम से कम कुछ 2 महीने से अपने बाल सेट ही नहीं करवाए
और वो उसकी आंखों तक आ रहे थे यार। अभी वेट कर रहे हैं और उनकी कटिंग हो रही है। Let me go, it's my time. Watch me build another life. Find another space. Explore the world and find my place. Hope you find some peace of mind. Hope the night was worth your time. Threw my heart away. We won't see another day. We both know the score. We've been here once before. So many words unspoken. You took my heart, it's already broken. You don't have to wait. जिंदाबाद मास्टर यार, मजा ही आ गया। Pain. I will surrender. Let me go. It's a new adventure. तो यार अभी हम आए हैं कोको से मिलने। तो अभी तक आपने हमारे ब्लॉग में कोको को तो नहीं देखा, लेकिन आज हम आपको दिखाने लगे। और ये रखे, ये है कोको। ये हमारा स्कूल का दोस्त है। ये हमारा कोको हमारे स्कूल का दोस्त है। और ये यार बेस्ट बंदा है। इतना भी अच्छा नहीं है। तो उसके साथ अभी हम जा रहे हैं और कुछ खाने जा रहे हैं, अभी देखते हैं। You find me dancing on nowhere to be, nowhere to go. In the rhythm I don't think. तो यार अभी यहाँ पे काफ़ी रश था। उसके बाद कोई 30 मिनट के बाद वो आगे। सर आपका ऑर्डर रेडी है, ये लो। थैंक यू यार, ऑर्डर आ गया। और कोको Are you crazy? You're fucking यार ड्रामे करो, जल्दी। चलो यार अभी चलते हैं, क्योंकि सिर्फ टेक अवे ही है, बंद किया हुआ है सारा उन्होंने। कोको कैसे बंद कर दिया। Let me go. बज रहे हैं कुछ सुबह के 6 और 6:30 और अभी हम आए हैं थोड़ा सी वॉक करने के लिए। ये थोड़ा सा मैंने कम करना है, इसलिए वॉक स्टार्ट की है। ये इसका है, ये कम करना है, तो इसलिए वॉक स्टार्ट कर रहे हैं। देख और यार मुनीब से अब वॉक हो ही नहीं रही। कोई आधा घंटा वॉक करने के बाद मुनीब से वॉक नहीं हो रही। You don't have to wait. I can take the pain. I will surrender. तो अब हमारी वॉक ऑलमोस्ट ख़त्म हो गई है, तो घर के पास आने लगे हैं और तकरीबन अप्रॉक्सीमेटली 5 किलोमीटर वॉक कर लिया है। तो पसीना भी आ गया है। पहले से थोड़ा सा ज़्यादा ही की है, पहले हम इतनी नहीं करते थे, आज थोड़ी सी ज़्यादा की है, तो थोड़ा सा थकावट भी थोड़ी सी हो गई है। बहुत थक गए यार, बस अब जाके सोना है मैंने। अभी शुरू है, इंशाल्लाह कुछ दिनों में स्टेमिना भी बढ़ेगा, क्योंकि स्टेमिना भी अभी नहीं है हमारा। तो फिर देखते हैं क्या होता है। अभी सीन ये कि मुनीब गया था नमाज़ पढ़ने और मैं पहले आ गया था, तो उस वक्त बारिश नहीं हो रही थी, और अभी बारिश स्टार्ट हो गई। तो हमारे घर के साथ ही है मस्जिद, और उसने मुझे मैसेज किया कि जल्दी आओ। तो मैं अभी जा रहा हूँ उसको लेने। तो बहुत तेज़ बारिश हो रही है और फिर हम जा रहे हैं उसको लेने। तो यार अभी मैं आ गया हूँ मस्जिद के बाहर। मुनीब भी आ गया, तो उसको अम्ब्रेला देते हैं। ये ले यार, हो गया है बिल्कुल आला। नक्की और नक्की तो मैंने आज रेस्क्यू करना है। मैंने आज मुनीब को रेस्क्यू किया है। मैसेज किया था मैंने इसे मस्जिद में, मैं वैसे ही बैठा हुआ था, तो मैंने सोचा मैसेज कर दूँ मजाक में, तो ये आई गया असल में। मैं सच में सोच रहा था कि तुझे लेने आ जाओ, बारिश हो रही है, क्योंकि मस्जिद हमारे घर के बहुत करीब है। तो हमने सोचा कि मैं इसको जाके ले आता हूँ। इस बेचारे को अम्ब्रेला भी नहीं था, जब ये गया तो बारिश नहीं हो रही थी। तो अभी हम घर जा रहे हैं। कितना पानी है यहाँ पे। मैंने जैसे मैंने नमाज खत्म की, मैंने सोचा आ जाऊँ, फिर मैं बाहर देखा तो बहुत तेज़ हो रही। चलें यार अब घर चलते हैं। हम जा रहे हैं अब घर। बहुत पानी है यहाँ पे, पूरा समुद्र बना। तो गाइस आज हम अम्ब्रेला वाटरफॉल में आए, व्यूज़ देखें इसके ज़रा। चलो आज हम मामा वगैरह वेट कर रहे हैं। चलो घर चलो। हाँ, तो आज के ब्लॉग के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले ब्लॉग में। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।
Goodbye. Goodbye to the people who hated on me. Goodbye to the people who loved me. Goodbye to the people who trusted me. Goodbye, goodbye to everybody. Goodbye to the people who hated on me. Goodbye to the people who loved me. Goodbye to the people who trusted me. Goodbye, goodbye to everybody. Now I need